like a little child would, probably a 8-year-old, 10-year-old would be playing in the mud. I think that's the amount of fun I've had after a long, long time. One of the best sports, because you feel the adrenaline rush, you feel Mother Earth, you feel the atmosphere around you. And getting out, bahar nikalna hi ek bahut mazedar feeling hai. You know, khas karke ye mausam mein aur aisi jagah mein, I think it's unbelievable. I think amazing thrill, once an action hero, hamesha an action hero. Bandar kitna bhi boodha ho, जैसे बोलते हैं ना, गुलाटी मारना छोड़ता नहीं, तो आई थिंक वैसे ही लगा मुझे. जैसे ही मैं वो गाड़ी में बैठा, पहले तो ये सैम ने ढकेल दिया मुझे कि आ जाइए, तो मैं बोला चलो ठीक है, इसके जीप में थोड़ी ड्राइविंग कर लेंगे. फिर उठा के सीधा पोलारिस में डाल दिया और अपनी जैकेट भी दे दी, यानी आप मरने वाले हो. और जैसे ही मैं गया, वो टेक ऑफ वैसा था और पानी वैसे थी कि कीचड़ से पूरा लथपथ था और कम्प्लीटली. उसके बाद तो मैंने बोला अब क्या रोकना, और आई थिंक बच्चों की तरह गाड़ी चलाई, बहुत मज़ा आया. इट इज़ वन ऑफ द फर्स्ट. एंड एक्सपेक्टेशंस हमारी नहीं थी जब, आई थिंक व्हेन वी प्लान्ड, हमें लगा था कि अच्छा रहेगा. मुझे मौका मिला था ऑफ रोडिंग का, एक गाड़ी जो लॉन्च हो रही थी, तो मुझे फिल्म सिटी में मौका मिला था. एंड आई रियली एंजॉय दैट एक्सपीरियंस, गाड़ी का ऐसा चलना, ऐसे उतरना. इट इज़ नॉट अबाउट स्पीड, इट्स अबाउट स्किल, इट्स अबाउट लाइक आई सेड फीलिंग मदर अर्थ. तो लगा था कि अच्छा रहेगा, लेकिन आई थिंक ऑल ऑफ देम हियर, whether it's Subodh, Ashish, Sam, Sahil, all of us, including me, are shocked. जिस तरीके का response आया, और अगर problem हो रही है इनको, तो यही है कि बहुत ज़्यादा लोग आ रहे हैं. मुझे personally department से, corporate से, बहुत सारे लोगों से phone आया कि यार ना, हम लोग को आना है, हमको ये करना है. तो सुबोध के number को मैं तो ऐसे बांट चुका हूँ जैसे पूछिए मत. But it's a good problem to have, you know. Bombay ki sadakon fear is there in anything, lekin dar ke aage jeet hai, aur main usi mein manta hu. Again I said it's a mind thing, you know. Fear is again in the mind. It's what you create when you go in for an exam. That fear, that anxiety is there, but the minute you sit for it, it's not there. You know, I was in an arbitration case today. I was so nervous, not that I was wrong, but I didn't know what I was in for. But once I got into it, it falls into place. Likewise, they've done a simple track for amateurs, for newcomers. I think even tomorrow, if you all sit in the jeep and have an experience front, you know, riding as pillion, you'll enjoy. And you'll enjoy it because you're connected with nature. Is that water going to pull me? Is the ditch 2 feet or 1 feet? Will the car go through? You know, and that, for me, because I train, because I'm an athlete, because I'm a sportsman, for me it's also meditation. You know, it there is a difference again between prayer and meditation. Prayer, when you pray to the Almighty, but meditation is when you listen to Him. So here you listen to that car, you listen to the earth, what it is telling you, and you interact. So you forget everything. It's beautiful. It's just an honor to sit next to him. You know, he's been my hero for very, very. You know, I guess we all know who he is. So he's a legend himself, and I'm sitting next to him, being part of the same platform. That itself is an honor. My brother Sam, when we started this, Subodh, Ashish, we had the vision, but we didn't know where we are going to go. The way it is going right now, we're nervous that how well it is going. The moment he came in and he took over. Like हम लोग सब तो बहुत छोटे हैं हर तरह से इनके साथ, लेकिन जिस तरह से इन्होंने पूरी चीज़ को संभाला है, एंड वॉट एवर ही इज डूइंग, वी आर जस्ट बिहाइंड हिम, जस्ट वॉचिंग हिम. आई थिंक और कल आप लोग अगर राइड लोगे तो साहिल के साथ जाना, क्योंकि गाड़ी फंस भी जाएगी तो वो वो वक्त हमारा, मैं इसे आराम से उठाऊंगा और बोलूंगा आराम से निकाल लो, कोई जल्दी नहीं है. मैं उनका जी बी ऑनेस्ट में ऑनेस्ट, जब अन्ना ने पहली बार बोला ना, कि मैंने बोला अन्ना आप चलाओ, तो मुझे लगा थोड़ी दूर जाएंगे और बोलेंगे हो गया और हम उतर जाएंगे. बट पहले क्या था, जब मैं पहली बार अन्ना से मिलने गया था ना, तो हम लोगों ने डिस्कस किया कि अन्ना से, अन्ना ने टाइम ही नहीं लिया, याद है सुबोध? अन्ना जस्ट सेट कि सैम, सुबोध, आशीष, लेट्स डू इट, लेट्स, मतलब मुझे करना है, चलो बस अब इसको शुरू करो किसी तरीके से और इसको जल्दी करके ख़त्म करो. तो हम उसी दिन समझ गए थे कि आज हम लोग ने एक स्टेप लिया था बिकॉज ऑफ
अल्हम्दुलिल्लाह बिकॉज ऑफ अल्लाह, बिकॉज ऑफ यू गाइज, बिकॉज ऑफ योर सपोर्ट, हम सब लोग जितने हमारे स्पॉन्सर्स हैं उन सबकी वजह से आज हम लोग यहाँ बैठे हैं. एंड बिफोर द इवेंट वी कैन से दैट दिस इज अ सक्सेसफुल इवेंट अल्हम्दुलिल्लाह. बट अब मैं उसी पे आ रहा हूँ. कोई भी एक्टर हो ना, मैंने बहुत लोगों के साथ काम किया है और देखा है उनको, उनमें थोड़ा सा फेयर होता है, बट अन्ना वो कुछ नहीं है. हम अगर कैलकुलेट करें जो हम एमेच्योर ट्रैक अन्ना ने बहुत ईजिली निकाल दिया, बहुत ईजिली अन्ना ने एमेच्योर ट्रैक निकाल दिया. उनको मतलब ना कहीं फंसे हैं ना कहीं कुछ हुआ है, वो समझ जाते हैं ट्रैक देखे. जब हम अभी रेंज रोवर चला रहे थे अन्ना, तो उनको समझ में आ गया था कि यहाँ पर हमें दिक्कत होगी, इसीलिए हमने विंच किया वहाँ पे. बट जब वो 4x4 चला रहे थे उसमें कोई दिक्कत नहीं हुई, वो बहुत ईजिली निकाल के लिए. आई थिंक ट्रैक्स चेंज होते रहते जी, चढ़ा होगा, सैंड होगा, पानी होगी, और देखे यू नो द मोर स्किलफुल इट इज वी विल यूज दैट काइंड ऑफ पार्टिसिपेंट्स के लिए कुछ होगा.